अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर आप लोगों को कॉपी पेस्ट काम बताने जा रहा हूं। अब आप लोग YouTube के ऊपर कॉपी पेस्ट काम करके YouTube से हज़ारों नहीं, लाखों नहीं, बल्कि करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। दोस्तों, लोग कमा रहे हैं। आज की वीडियो के अंदर आपको कॉपी पेस्ट काम भी बताऊंगा, सिखाऊंगा और दोस्तों उसका प्रूफ भी आपको दिखाऊंगा कि लोग कैसे कॉपी पेस्ट काम करके लाखों रुपए कमा रहे हैं। जो मैं आपको कॉपी पेस्ट काम बताने जा रहा हूँ दोस्तों, वो इस वक्त ट्रेंड के अंदर चल रहा है। इस तरह के जो भी वीडियो बना रहे हैं वो वायरल हो रहे हैं, उनके चैनल ग्रो हो रहे हैं, उनके चैनल मोनेटाइज हो रहे हैं और वो यूट्यूब से लाखों रुपए कमा रहे हैं। बिल्कुल कॉपी पेस्ट काम है। ना ही आपको वीडियो बनाने पड़ेगी, ना ही आपको वॉइस ओवर करनी पड़ेगी। वीडियो भी आपको बने बनाई मिलेगी, वॉइस ओवर भी आपको बनी बनाई मिलेगी। बस आपने वीडियो और वॉइस ओवर को जोड़ के अपने चैनल पे अपलोड कर देना है और अपने चैनल को मोनेटाइज करा के यूट्यूब से लाखों रुपए कमाने हैं। बहुत सी बहनें मैसेजेस करते हैं, कमेंट करते हैं कि हाफिज भी प्लीज हमें कोई ऐसा काम सिखाएं जो कॉपी पेस्ट हो, जिसके अंदर हम अपना चेहरा भी सामने ना लेके आ सकें और साथ ही साथ वॉइस ओवर भी ना करें, क्योंकि हम घर के अंदर वीडियो बनाने की परमिशन नहीं है। न हम सामने आ सकते हैं, चेहरा दिखा सकते हैं, ना ही अपनी वॉइस ओवर कर सकते हैं। तो हाफिज भी प्लीज ऐसा काम बताएं जो कॉपी पेस्ट हो, जिसके अंदर हम चेहरा भी नहीं सामने ला सकें, अपनी आवाज भी नहीं ला सकें और यूट्यूब से लाखों रुपए भी कमा लें। तो उन बहनों के लिए ये वीडियो बहुत बड़ा तोहफा है। ना ही आपको सामने आना पड़ेगा, ना ही आपको अपनी आवाज रिकॉर्ड करनी पड़ेगी। जस्ट आपने वीडियो उठानी है, ऑडियो उठानी है, उसको जोड़ के आपने चैनल पर अपलोड करके लाखों रुपए कमाने हैं। वो मर्द हजरात जो कैमरे के सामने आने से डरते हैं, वीडियो बनाने से डरते हैं, तो उनके लिए भी ये कॉपी पेस्ट काम है। वीडियो उठानी है, ऑडियो उठानी है, जोड़ के चैनल पर अपलोड कर देनी है। और मजे की बात ये, ना ही कॉपीराइट स्ट्राइक आएगा, ना कॉपीराइट क्लेम आएगा, ना रीयूज कंटेंट का इशू आएगा। ये सारे सबूत और प्रूफ भी मैं आपको दिखाऊंगा, वीडियो बनाने का तरीका भी आपको सिखाऊंगा। बिल्कुल कॉपी पेस्ट काम है। अगर इसको सीख के करेंगे तो इंशाल्लाह आपको सब्सक्राइबर भी बेशुमार मिलेंगे, आपके व्यूज भी लाखों और मिलियन में आएंगे और आपकी अर्निंग भी लाखों में होगी। तो बात को शुरू करते हैं ताकि आपका कीमती वक्त जाया ना हो। मेरा नाम है कारी मोहम्मद शफकत सईदी, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल शफकत टेक। दोस्तों, हमेशा की तरह बात शुरू करने से पहले गुजारिश है, चैनल पर न्यू है कैंडिडेट जल्दी से इसको सब्सक्राइब फरमाते जाएं, बेल को ऑल पर प्रेस करते जाएं ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले बर वक्त मिलते रहे। तो दोस्तों, आते हैं अपनी टॉपिक की तरफ, अपनी बात की तरफ। दोस्तों, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। मोबाइल की स्क्रीन पर जाके आपको प्रैक्टिकल तौर पर ए से Z तक सारा काम समझाता हूं कि आपने कॉपी पेस्ट काम कैसे करना है, वीडियो कहां से उठानी है, ऑडियो कहां से उठानी है और उसको जोड़ के अपने चैनल पे कैसे अपलोड करके रीयूज कंटेंट से बचना है, कॉपीराइट स्ट्राइक से बचना है, कॉपीराइट क्लेम से बचना है, अपना चैनल मोनेटाइज करा के यूट्यूब से लाखों रुपए कमाना है। काम भी सिखाता हूं और साथ साथ आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा कि इस तरह के लोगों ने कैसे चैनल बनाए हुए हैं, उनके कितने व्यूज आ रहे हैं, कितने सब्सक्राइबर हैं और कितने अर्निंग वो कर रहे हैं। तो सबको जाके आपको मोबाइल की स्क्रीन पर सिखाता भी हूँ और प्रूफ भी दिखाता हूँ। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। आपको सीखने के लिए, समझने के लिए, कॉपी पेस्ट काम करने के लिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। जी दोस्तों, मैं आ चुका हूं मोबाइल की स्क्रीन पर। यहां पर मैं आपको प्रैक्टिकल तौर पर ए से Z तक सारा तरीक़ाकार बताता हूं, सिखाता हूं कि आपने कॉपी पेस्ट काम कैसे करना है। दोस्तों, सबसे पहले आपने ये काम करना है कि आपने एक न्यू जीमेल के ऊपर न्यू फ्रेश यूट्यूब चैनल बना लेना है। पुराने चैनल पर भी ये काम चल जाएगा, लेकिन अगर आप न्यू चैनल बनाएंगे फ्रेश जीमेल के ऊपर, तो दोस्तों आपको पता है न्यू चैनल पर यूट्यूब जो है वो ज़्यादा इंप्रेशन देता है, चैनल के भी इंप्रेशन ज़्यादा आते हैं, वीडियो के भी इंप्रेशन ज़्यादा आते हैं, जिसकी वजह से आपका चैनल जल्द से वायरल ग्रो और मोनेटाइज हो जाता है और आपकी वीडियो पर मिलियन में व्यूज़ आने लग जाते हैं। तो आपने सबसे पहले क्या करना है, कोशिश करनी है कि आपने न्यू चैनल बना लेना है न्यू जीमेल के ऊपर। तो न्यू चैनल बनाने के बाद उस पर आपने ये काम करना है, वरना पुराने चैनल पर भी ये काम चल जाएगा, लेकिन न्यू चैनल बनाएंगे तो जल्दी वायरल ग्रो और मोनेटाइज हो जाएगा। दोस्तों, आपने करना क्या है, सबसे पहले दोस्तों आपने प्ले स्टोर पे चला जाना है। प्ले स्टोर पे के ऊपर जाने के बाद दोस्तों आपने 2 से 3 एप्लीकेशन जो है वहाँ से आपने इंस्टॉल करनी है। नंबर 1 पर दोस्तों आपने वहाँ से इंस्टॉल करनी है पेंट्रेस्ट एप्लीकेशन, आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगी, आपने वो डाउनलोड कर लेना है। उसके साथ साथ दोस्तों आपने इमेज सर्च मैन एप्लीकेशन आपको मिल जाएगी, वो भी आपने क्या करना है, वहाँ से प्ले स्टोर से आपने डाउनलोड कर लेनी है। उसके बाद एक एप्लीकेशन और है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो ये 2 एप्लीकेशन दोस्तों डाउनलोड करने के बाद आपने करना क्या है, सबसे पहले दोस्तों आपने पेंट्रेस्ट के ऊपर चला जाना है। बातों को अच्छे तरीके से समझना है, कॉपी पेस्ट काम बता रहा हूँ, इंशाल्लाह दुआएं देंगे जब आप लाखों कमाएंगे। तो यहाँ पर सर्च बार के अंदर आने के बाद दोस्तों आपने इसके सर्च बार के अंदर जाना है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपने सिंपली से यहाँ पर सर्च करना है सेटिस्फाइंग वीडियोज़। ठीक है दोस्तों, आपने ये सर्च कर लेना है सेटिस्फाइंग वीडियोज़। तो इस तरह के बेशुमार वीडियोज़ आपके सामने आ जाएंगी। ठीक है दोस्तों, जो भी आपको अच्छी लगे आपने क्या करना है, उसको डाउनलोड कर लेना है। ठीक है दोस्तों,
डाउनलोड का तरीकाकार क्या है दोस्तों, आपने करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों आपको ये देखें 3 लाइन नज़र आ रहे हैं, इसके ऊपर जाना है। इसके ऊपर जाने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर ये देखें कॉपी लिंक पर दोस्तों आपने क्लिक कर लेना है। कॉपी लिंक पर दोस्तों आपने क्लिक करने के बाद फिर आपने क्या करना है, वापस आ जाना है। आने के बाद दोस्तों आपने सिंपली से गूगल के ऊपर चला जाना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पे सर्च करना है सिंपली से Pinterest डाउनलोड। ठीक है दोस्तों, Pinterest डाउनलोड सर्च करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपने पहली वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है सिंपल से। यहाँ पे दोस्तों क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपने यहाँ पर वो वाला लिंक जो आपने कॉपी किया था यहाँ पर आपने पेस्ट कर देना और दोस्तों आपने डाउनलोड के ऊपर सिंपली से क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आएगा, थोड़ी देर सर्कल घूमेगा और उसके बाद दोस्तों वो वीडियो आप लोगों के सामने ओपन होके आ जाएगी। ये देखें ये वीडियो हमारे सामने जो है वो आ चुकी है। आपने 3 डॉट पे जाना है, यहाँ पर जाने के बाद ये डाउनलोड लिखा हुआ है, यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करके दोस्तों आपने ये वीडियो सिंपल से डाउनलोड कर लेनी है। नंबर 1 पर दोस्तों आपने ये काम करना है। नंबर 2 पर दोस्तों जो आपने काम करना है वो क्या करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। आपने ये वीडियो डाउनलोड करने के बाद आपने करना क्या है दोस्तों, एक और एप्लीकेशन आपने ले लेना है InShot। ठीक है दोस्तों, InShot के ऊपर मैं आपको समझाने जा रहा हूँ। अगर आप किसी और एप्लीकेशन के अंदर जानना चाहते हैं तो कमेंट कर दें, उस पर भी वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। तो दोस्तों InShot एप्लीकेशन आपने ओपन कर लेनी है। यहाँ पर दोस्तों इसके ऊपर आ जाना है। ठीक है दोस्तों, InShot के ऊपर आने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपने वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, वीडियो पे क्लिक करने के बाद प्लस के ऊपर जाना है। प्लस के ऊपर जाने के बाद दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपने वो वाली वीडियो यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। दोस्तों ये देखें एक वीडियो मैंने यहाँ पे डाउनलोड करके रखी हुई थी, इसको मैंने इस तरीके से सेलेक्ट कर लिया। सबसे पहले ये देखें आपके पास इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। आप इसके अंदर आपने एडिटिंग करनी है और चीज़ों को समझना है। उसके बाद आपने जो है अपनी वॉइस कहाँ से लेके आने वो भी आपको समझाता हूँ, सारा तरीका समझाता हूँ A से Z तक। तो वीडियो को स्किप नहीं करना, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। यहाँ पर InShot का लोगो नज़र आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर फ्री रिमूव, यहाँ पर क्लिक करके दोस्तों InShot वाला लोगो जो है वो आपने बिल्कुल फ्री के अंदर रिमूव कर लेना, ताकि आपकी वीडियो के अंदर InShot वाला लोगो जो है वो बिल्कुल नज़र ना आए। तो आपने फ्री रिमूव पर क्लिक करना है। ये देखें InShot वाला लोगो खत्म हो चुका है। दोस्तों अब आपने करना क्या है, यहाँ पर आपने कुछ सेटिंग करनी है। इस लेयर के ऊपर दोस्तों क्लिक करना है, वीडियो के लेयर के ऊपर क्लिक करने के दोस्तों सबसे पहले आपने आ जाना है। यहाँ पर फिल्टर के ऊपर ऑप्शन नजर आ रहा है। फिल्टर के ऊपर दोस्तों आने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर फिल्टर के ऊपर क्लिक करना है और दोस्तों सबसे पहले इस वीडियो का आपने फिल्टर चेंज कर देना है। ठीक है, इसकी कैपेसिटी जितने रखना चाहें आप रख सकते हैं। ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों आपने सिंपल से दोबारा फिल्टर के ऊपर जाना है। जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये दूसरे नंबर पर आपको ऑप्शन नजर आ रहा है, इस पर क्लिक करना है और दोस्तों इसकी कैपेसिटी आपने जो है तमाम जितने भी ये चीज़ें मौजूद है इसकी कैपेसिटी आपने थोड़ी थोड़ी बढ़ा लेनी है, ताकि वीडियो जो है वो थोड़ी चेंज हो जाए। ठीक है, अभी और भी काफ़ी सेटिंग आपने करनी है, वीडियो को स्किप आपने बिल्कुल नहीं करना है। ये जितनी भी चीज़ें हैं इसकी कैपेसिटी आपने थोड़ी थोड़ी बढ़ा लेनी है। ओके कर देना दोस्तों। ओके करने के बाद दोस्तों फिर आपने क्या करना है, थोड़ा सा आगे आना है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों इस लेयर के ऊपर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको ये देखें वॉल्यूम का ऑप्शन नज़र आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करके इसको वॉल्यूम आपने बिल्कुल बंद कर देना है। ये चीज़ करने के बाद थोड़ा सा आगे जाना है। दोस्तों आपको यहाँ पर स्पीड का ऑप्शन मिल रहा है, स्पीड के ऊपर जाने के बाद इसकी स्पीड आपने थोड़ी सी बढ़ा देनी है। ठीक है, आपने जो वीडियो बनानी है वो 20 सेकंड से कम लेंथ की बनानी है। ठीक है, इस तरीके से आपने इसकी स्पीड थोड़ी बढ़ा देनी है। ठीक है दोस्तों, 30 तक रख लें, 40 तक, और उसके बाद ओके कर दें। ये काम करने के बाद एक और बहुत अहम आपने काम करना है, वो काम पे करना है, मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों थोड़ा सा आगे आना है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको ये देखें रोटेट का ऑप्शन मिल जाता है, इस वीडियो को आपने रोटेट कर लेना है। देखें ये साइड पे है, इस तरह रोटेट करके दोस्तों आपने यहाँ पे आना है, इस रोटेट के ऊपर क्लिक करना है। ये देखें अब ये साइड जो है वो हमारी चेंज हो चुकी है। तो इस तरीके से वीडियो मुकम्मल तौर पर हमारी बदल चुकी है। तो ये काम करने के बाद दोस्तों अब आपने करना क्या है, ये सारी सेटिंग हो गई है। उसके बाद दोस्तों अब आपने क्या करना है, इस वीडियो के ऊपर आपने क्या करना है, आपने वॉइस लेके आनी है। वो कैसे लेके आनी है, क्या चीज़ लेके आनी है वो भी आपको बताता हूँ। दोस्तों सिंपल से आपने वापस चला जाना है। यहाँ पर वीडियो की सेटिंग करने के बाद इमेज सर्च मैन जो आपने प्ले स्टोर से निकाले थी उसके ऊपर चला जाना है। वहाँ पर जाके दोस्तों आपने वहाँ पर सर्च करना है लाइव लेसन इन उर्दू, लाइव लेसन इन उर्दू। दोस्तों जब आप सर्च करेंगे तो आपको बेशुमार यहाँ पर ये देखें लाइव लेसन जो है उर्दू के अंदर मिल जाएंगे। आप जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है, आपने यहाँ से क्या करना है, सिंपल से आपने डाउनलोड कर लेना है। बहुत से आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, मिसाल के तौर पर आप ये लेना चाहते हैं तो आपने सिंपल से क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर डाउनलोड के ऊपर जाना है। डाउनलोड के ऊपर जाने के बाद इसको डाउनलोड कर लेंगे। ये देखें ये डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, वापस आ जाना है। वापस आने के बाद दोस्तों आपने क्या करना है, सिंपल से गूगल के ऊपर जाना है। जब गूगल को ओपन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर ये देखें आपको एक निशान मिल रहा है, ये वाला कैमरे वाला, आपने इसके ऊपर जाना है। इसके ऊपर जाने के बाद दोस्तों सिंपल से आपने क्या करना है, यहाँ पर ये देखें आपने वो वाली पिक्चर यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपने सिंपल से यहाँ पर टेक्स्ट के ऊपर जाना है।
टेक्स्ट के ऊपर जाने के बाद दोस्तों आपने सिंपल से सेलेक्ट ऑल के ऊपर क्लिक कर लेना है। ठीक है दोस्तों, सेलेक्ट ऑल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये देखें ये हमारी पिक्चर जो है वो टेक्स्ट में तब्दील हो चुकी है और यहाँ पर आप कॉपी टेक्स्ट लिखा हुआ है, इसको आपने कॉपी टेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। ठीक है दोस्तों, क्लिक करने के बाद उसके बाद आपने क्या करना है, वापस आना है। वापस आने के बाद दोस्तों प्ले स्टोर के ऊपर दोबारा चला जाना है। यहाँ पर ये देखें प्ले स्टोर के ऊपर जाना है। प्ले स्टोर के ऊपर जाने के बाद दोस्तों आपने एक और एप्लीकेशन निकालनी है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पे सर्च करना है, सिंपल से आपने सर्च करना है टेक्स्ट टू स्पीच। टेक्स्ट टू स्पीच जब आप सर्च करेंगे तो दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपके सामने काफ़ी सारे एप्लीकेशन आ जाएंगी, आपने ये वाली इंस्टॉल करनी है। ठीक है दोस्तों, टेक्स्ट टू स्पीच TTS वाली, ये देखें ये मैंने इंस्टॉल की हुआ है, आपने भी ये इंस्टॉल कर लेनी है। इसको इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपने करना क्या है, सिंपल से दोस्तों आपने इस एप्लीकेशन के अंदर आ जाना है। ठीक है दोस्तों, इसको दोस्तों इस तरीके से आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा, कुछ आपसे परमिशन मांगी जाएंगे, आपने अलाउ कर देना है, नेक्स्ट कर देना है, उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले देखें अगर आप उर्दू में वीडियो बना रहे हैं, इंग्लिश में बना रहे हैं तो आपको सारी ज़ुबानें मिल जाएंगी। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो भी आपका कंट्री है, जो भी आप ज़ुबान सेलेक्ट करना चाहते हैं, इंग्लिश में, हिंदी में, अरबी में, ठीक है, जो भी आप वीडियो बनाना चाहते हैं, इंडिया से आप अमेरिका से, जिस मुल्क से आप वीडियो बनाना चाहते हैं, इंग्लिश में बनाना चाहते हैं, हिंदी में बनाना चाहते हैं, उर्दू में बनाना चाहते हैं, तो आपको सारे कंट्री मिल जाएंगे। आपने यहाँ से वो वाला कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। कंट्री सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपने क्या करना है, मेरा कंट्री पाकिस्तान है तो मैंने यहाँ पर पाकिस्तान सेलेक्ट किया, तो यहाँ पर उर्दू शो होके आ चुकी है। उसके बाद दोस्तों आपने जो टेक्स्ट कॉपी किया है, आपने सिंपल से क्या करना है, उस टेक्स्ट को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। ठीक है दोस्तों, टेक्स्ट को आपने यहाँ पर सिंपल से पेस्ट करना है दोस्तों। उसके बाद आपने करना क्या है, इस आपने लैंग्वेज के ऊपर जाना है दोस्तों। यहाँ पर जाने के बाद अगर आप चेंज करना चाहते हैं, इसके ऊपर क्लिक करें, यहाँ पर आपको काफ़ी सारी वॉइसें मिल जाएंगे। ये देखें मुख्तलिफ वॉइसें यहाँ पर मौजूद हैं, ये लगाना चाहते हैं, ये लगाना चाहते हैं, जो भी आपको अच्छी लगे दोस्तों यहाँ पर आप उसको सेलेक्ट करके आप उसको डन कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह इंग्लिश के भी मुख्तलिफ वॉइसें होंगी, हिंदी की, सारे मुख्तलिफ वॉइसें आपको मिल जाएंगे। जो भी आप रखना चाहते हैं, जो आपको अच्छी लगती है, आपने यहाँ से इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर आपने क्या करना है, सिंपल से डन कर देना है। डन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये वॉइस आपकी जनरेट हो जाएगी। उसके बाद आपने करना क्या है, यहाँ पर सिंपल से ये देखें एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, आपने एक्सपोर्ट के ऊपर जाना। ठीक है दोस्तों, इसको यहाँ से आपने डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों अब आपने क्या करना है, सिंपल से आ जाना है अपने InShot एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पर आपने अपनी वीडियो वगैरह मुकम्मल तौर पर एडिट की थी, उसको चेंज किया था। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, यहाँ पर आना है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर चला जाना है। सिंपल से यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर सिंपल से क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद माई म्यूज़िक पे आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपने सिंपल से इसको सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, ये देखें मैंने इसको सेलेक्ट कर दिया। इसी तरह मैं एक और ले आता हूँ यहाँ पर जाने के बाद इसको सेलेक्ट करते हैं, दोबारा जाते हैं, यहाँ पर एक और मैंने रखा हुआ है, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इसी तरह अब हमने इसको पकड़ के क्या करना है, इसके बराबर लगा देना है। ठीक है दोस्तों, ये देखें थोड़ा सा आगे कर लेना है। इसी तरह आपने 2 से 3 जो है लाइव लेसन वाले पिक्चर आपने निकाल लेनी है और उनकी जो है आपने इस तरीके से वॉइस बना लेनी है। ठीक है दोस्तों, AI के थ्रू आपको ना बोलने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही वीडियो की ज़रूरत पड़ेगी बनाने की। कॉपी पेस्ट काम है, मैंने आपके सामने करके दिखाया है। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आपने अपने वॉइस जनरेट कर लेनी है। टेक्स्ट टू स्पीच वाली एप्लीकेशन के अंदर जाके आपने क्या करना है, यहाँ पर वॉइस आपने जनरेट कर लेनी है टेक्स्ट के थ्रू। साथ साथ आपने क्या करना है, यहाँ पर आके इसको लगा देना है। ठीक है, वीडियो आपकी रेडी हो चुकी है। चैनल का नाम लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपने एक्सपोर्ट पर जाना है, वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के बाद अपने चैनल पर अपलोड करना है। दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस तरह की वीडियो बना के लोग कैसे लाखों रुपए कमा रहे हैं। ये देखें दोस्तों, ये चैनल आपके सामने है। यहाँ पर 7.35 मिलियन इसके जो है सब्सक्राइबर हैं। यहाँ पर व्यूज़ देखें कितने हैं और यहाँ पर इसकी अर्निंग देखें दोस्तों, आप लोगों के सामने है। ये देखें आप लोगों के सामने इसकी अर्निंग मौजूद है। ये बंदा इस तरह की वीडियो बना के अपने चैनल से लाखों रुपए छाप रहा है। तो जाके आप बेशक वीडियो देखें, बिल्कुल इसी तरह की वीडियो जो मैंने आपको समझाई है, बताई है, सिखाई है। अर्निंग प्रूफ आप लोगों के सामने है। काम मैंने आपको समझा दिया है। वीडियो समझ में आई है तो आपने ये काम करना है। अगर वीडियो समझ में नहीं आई तो दोबारा जाके वीडियो को देखें, समझें, उसके बाद जो है आप काम शुरू करें, ताकि आप भी कॉपी पेस्ट काम करके लाखों रुपए यूट्यूब से कमा सकें। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको सारी वीडियो समझ में आ गई होगी। इस तरीके से आप कॉपी पेस्ट काम करके अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करके आप भी इस तरीके से लाखों रुपए कमा सकते हैं, जैसे सब लोग कमा रहे हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो कैंडली इसको सब्सक्राइब जरूर फरमाते जाएं। कोई सवाल पूछना चाहते हैं इस वीडियो के रिलेटेड, चैनल के रिलेटेड, यूट्यूब के रिलेटेड, तो आप कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। इसी तरह किसी टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दें, इंशाल्लाह उस पर वीडियो बना के आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा। दोस्तों दुआ में याद रखना, अपने भी क़ारी मोहम्मद शफ़क़त सईदी को दीजिए इजाज़त। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।